आवाज फरमाए। काशिफ मिनहाज मोहम्मद वाले मोहम्मद सलाम
إله إلا هو لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا لا إله إلا هو هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العلي العظيم ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی آپ حضرات نے مشاہدہ اور ملاحظہ فرمایا کہ کہا جاتا ہے کہ ہمارے یہاں قرآن حضرات نہیں ہوتے تو آپ نے سماعت فرمایا کہ کتنی خوبصورت قرآن انہوں نے مدرسے کے طالب علم کی ہے اور درحقیقت یہ جو ہمارے مدارس ہیں جو مدرسہ ہے امامیہ ہیں یہ دین اور دنیا کا حسین امتزاج اسی لیے انہیں بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر یہ قرآن کا معاملہ ہو تو اس میں بھی کسی سے پیچھے نہ رہیں اور دین حقہ کی عظمت اور
صداقت ثابت کرنی ہو تو اس میں بھی یہ کہیں پیچھے نظر نہ آئیں۔ جامعہ امامیہ بھی جب آج سے 54 برس پہلے یہ ادارہ قائم کیا گیا ہے مدرسہ، اس کے بانیوں نے انتہائی نیک نیتی کے ساتھ جب اس کی بنیاد رکھی ہوگی تو یقیناً ان کے پیش نظر بھی یہی ایک نکاتی ایجنڈا تھا کہ مقصد اہل بیت اور تعلیمات اہل بیت کی ترویج و اشاعت۔ اور آج جب یہ ادارہ، یہ مدرسہ اپنی قیام کے 54 سال پورے کر چکا ہے تو دنیا کے کم و بیش تمام ہی ممالک میں اس مدرسے کے طلاب جو یہاں سے فارغ التحصیل ہوئے اور اس کے بعد انہوں نے مزید تعلیم حاصل کی حوزہ علمیہ میں، یقیناً دنیا کے تمام ممالک میں کسی نہ کسی صورت میں وہ مذہب حقہ کی تبلیغ و ترویج و اشاعت میں مصروف ہیں، جو یقیناً اس ادارے کے قیام کا بنیادی مقصد تھا۔ 54 سال ماشاءاللہ اس قوم کے اس ادارے کی تاسیس کو مکمل ہو چکے ہیں، اور 54 سال ہونے کے بعد ہم نے ایک اقدام یہ کیا جامعہ امامیہ ٹرسٹ نے اس ادارے کے حوالے سے، اس مدرسے کے حوالے سے، کہ ہم نے اس مدرسے کو، آپ حضرات جانتے ہیں کہ ڈاکٹر ندیم الحسن صاحب قبلہ کی شہادت کے بعد جو ہے کچھ صورتحال ناگفتہ بے تھی، مولانا نہایت حسین جلالوی والے دیگرام میں، اس کے بعد محمود الحسن رضوی صاحب یہ لوگ یا کے بعد دیگرے ہم سے رخصت ہوتے گئے، تو جو فعالیت تھی مدرسے کی وہ تھوڑی سی متاثر ہوئی، لہٰذا مدرسے کو دوبارہ ایک فعال کردار ادا کرنے کے لیے اور حقیقی معنوں میں اس کو ملت کا ایک مستحکم اور قابل فخر ادارہ بنانے کے لیے ہم نے الہادی ٹرسٹ سے ایک اگریمنٹ کے ذریعے، ایک معاہدے کے ذریعے، اب الہادی ٹرسٹ جو ہے وہ اس ادارے کے انتظام اور انصرام مدرسے کے دیکھ رہا ہے۔ آپ نے نئے طالب علموں کو انرول کیا ہے یہاں پر، اور ایک نئے جذبے کے ساتھ، ایک نئے مقصد کے ساتھ، اور ایک نئی قد و کاوش کے ساتھ طلاب کو یہاں پہ زیور علمی سے آراستہ کیا جا رہا ہے۔ اور اسی حوالے سے جناب مولانا عقیل موسیٰ صاحب جو ایم بی بی ایس ڈاکٹر بھی ہیں، جس کا احساس مجھے بعد میں ہوا، علم مجھے بعد میں ہوا، آپ اپنی ایم بی بی ایس کی تعلیم مکمل کرنے کے بعد حوزہ علمیہ تشریف لے گئے تھے، اسی حوالے سے جو اس مدرسے کے منتظم بھی ہیں جامعہ امامیہ کے، آپ کو ایک بریفنگ کہہ لیں، پریزنٹیشن کہہ لیں، مدرسے کے حوالے سے دے رہے ہیں۔ قبلہ و کعبہ تشریف لا چکے ہیں، اس پریزنٹیشن کے دوران ہی آپ وہ قبلہ و کعبہ یہاں پہ تشریف فرمائیں گے، اور اس کے بعد یہ جو مدرسہ مذاکرہ ہے ہمارا، اس کا باقاعدہ طور پہ اس سے قبلہ خطاب فرمائیں گے۔ ملتمس ہوں جناب عقیل موسیٰ صاحب سے۔ جو یونیورسٹی کے طلبہ علم دین حاصل نہیں کر سکتے، کیا ہر خاندان میں ایک عالم دین نہیں ہونا چاہیے؟ انہیں ضروریات کے پیش نظر مدرسۃ الواحدین جامعہ امامیہ اعظم آباد انٹر پاس طلبہ کے لیے جدید دور کے تقاضوں سے ہم آہنگ ایک نئے نصاب کی بنیاد رکھی گئی ہے، جس کی خاص بات یہ ہے کہ حوزہ علمیہ قوم و نظر کے طرز پر مکمل دینی و حوزوی تعلیم کے ساتھ ساتھ منوجہ یونیورسٹیز سے گریجویشن اور ماسٹر کے مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ اس لیے ابتدائی مراحل کے بعد طلبا کو علوم انسانی یعنی ہیومن سائنسز میں سے کسی ایک موضوع کو اعلیٰ تعلیم کے لیے انتخاب کرنا ہوگا۔ مدرسۃ الواحدین کا پہلا بیچ، جس کا آغاز گزشتہ سال ہوا تھا، کامیابی کے ساتھ اپنا دوسرا سیمسٹر مکمل کر رہا ہے۔ اس سال کی نمایاں خصوصیات میں عربی زبان کو مکمل اہمیت دینے کے ساتھ ساتھ انگلش لینگویجز کی کلاسز کراچی یونیورسٹی میں بی اے اور ایم اے میں طلبا کی رجسٹریشن، تمام دروس کا وقت مقررہ پر اجرا اور تکمیل، ہر ماہ کے اختتام پر باقاعدگی سے امتحانات، خلاصہ نویسی، مقالہ نویسی اور غیر اعلانیہ امتحانات کا اجرا، لائبریری کی مکمل سہولیات، نصابی کتب کے علاوہ غیر نصابی کتب جیسے تاریخ و تفسیر وغیرہ کا مطالعہ لازمی ہونا، اخلاقی ماحول کو بہتر بنانے کے لیے روزانہ صبح و شام دعائیں اور زیارات کا ایک باقاعدہ نظام، کھیل کا مکمل شیڈیول، طلبا و اساتذہ سے وقتاً فوقتاً آرا اور فیڈ بیک لینا شامل ہے۔ یاد رہے کہ طلبا کی انفرادی و اجتماعی نظم و ضبط اور اخلاقی و مانوی تربیت کے پیش نظر ہاسٹل میں رہائش کو ضروری قرار دیا گیا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ مدرسۃ الواحدین سے فارغ التحصیل طلبا حوزہ علمیہ قوم و نجف جانے کی بھرپور اہلیت رکھتے ہوں گے، دینی علوم کے ساتھ علوم انسانی کے کسی ایک موضوع پر ایم فل یا پی ایچ ڈی ہوں گے، خطیب ہونے کے ساتھ ساتھ کالجز اور یونیورسٹیز میں تدریس کرنے کی اہلیت اور پرنٹ و الیکٹرانک میڈیا پر مکتب تشیعوں کی بھرپور نمائندگی حاصل رکھتے ہوں گے۔ ایک صلوات پڑھے محمد۔
ابھی جو آپ نے یہ بی سی ڈی کے کچھ قطعات مشاہدہ فرمائے، یہ جب داخلہ مہم اس کی شروع کی گئی تھی مدرسے کی، اس وقت یہ ویڈیو کلپ بنائی گئی تھی، اور اس سے آپ لوگ کا اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اس مدرسے کی انفرادیت جو ہے وہ اس کے نصب العین میں ہے، اور اس کے نصب العین میں ہم نے مکمل دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم میں گریجویشن، ماسٹرز اور پی ایچ ڈی کے مواقع فراہم کرنا رکھا ہے۔ اس کے بعد اس کے جو اغراض و مقاصد طے کیے گئے ہیں، اس میں نمبر ایک، دینی اور دنیاوی علوم سے آگاہ ایسے علماء کی تربیت جو قوم کو آئندہ آنے والے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے قابل بنا سکے۔ نمبر دو، معاشرے کو ایسے علماء کی فراہمی جو علم دین کی ایسی مکمل آگاہی رکھتے ہوں جس سے وہ معاشرے کو درپیش موجودہ مسائل کا حل پیش کر سکیں۔ نمبر تین، علوم انسانی میں محققین اور متخصصین کی فراہمی۔ نمبر چار، قوم میں ایک بار پھر علمی سیمینارز، کانفرنسز، ورکشاپس وغیرہ کا انعقاد، کہ جس کی ایک مثال خود یہی علمی نشست بھی اسی میں سے ایک ہے۔ اور نمبر پانچ، طلباء کے معیاری علمی و تحقیقی مقالات و کتب کی اشاعت کرنا شامل ہے۔ کاش کہ میرے پاس وقت ہوتا اور میں آپ لوگوں کو بتاتا کہ اس مدرسے کے بانی یعنی حجت الاسلام والمسلمین ادیب اعظم مولانا سید ظفر الحسن نقوی صاحب کا کیا ویژن تھا، اور انہی کی ایک کتاب سے میں نے اس قطعے کو نکالا ہے کہ وہ اس وقت کس طریقے کا مدرسہ چاہتے تھے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ خدا نے ہمیں شاید انہی کے خوابوں کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ آپ نے اس مدرسے کی بنیاد جیسے کہ ابھی ذکر ہوا 56 سال پہلے رکھی، اور وہ دن مبارک دن عید غدیر کا تھا، اور ہمیں یہ تقریباً 1.5 سال پہلے ایک معاہدہ الہادی اور جامعہ امامیہ ٹرسٹ کے درمیان 27 رجب کو یہ معاہدہ ہوا، جس کے تحت ہمیں اس مدرسے کی خدمت کرنے کی توفیقات اور عنایات حاصل ہوئیں۔ سب سے پہلا جو کام کیا گیا وہ اس مدرسے کا ایک پروسپیکٹس بنایا گیا، جس میں جتنی بھی ایک تعلیمی ادارے میں چیزیں ہونی چاہیے اس کو مشخص کیا گیا، مدرسے کا پس منظر، ویژن، مشن، اس کے فیوچر پروسپیکٹس جو آپ کو ابھی کچھ چیزیں بتائی بھی گئیں، اسی طرح اس کا جو اسٹرکچر ہے وہ کیا ہوگا، داخلہ پالیسی، نظام تعلیم، انضباطی پالیسی اور دیگر چیزیں اس میں مشخص کی گئیں۔ اس پروسپیکٹس کے تحت جو اس مدرسے کا نظام تعلیم مشخص کیا گیا وہ سیمسٹر بیسڈ تھا، اور اس میں 5-5 ماہ کے 2 سیمسٹرز رکھے گئے، اور 1 مہینے کی سالانہ تعطیلات رکھی گئی۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ تعطیلات یہاں پر ہمارے مدارس میں ایک شیوا ہو گیا ہے کہ بہت زیادہ تعطیلات ہوتی ہیں، اور تقریباً نصف سال جو ہے وہ تعطیل رہتا ہے مدرسہ۔ ہم نے کوشش کی ہے اس کو پہلے سے مشخص اور معین کر دیں کون کون سے دن تعطیلات رہیں گی، اور میرا خیال ہے کہ ہم نے اس کو کافی حد تک کم کر کے تاکہ بچے جلد از جلد اپنے تعلیمی اہداف کو حاصل کر سکیں۔ اس کے بعد داخلہ پالیسی میں جس چیز کو محوریت حاصل ہوئی وہ تھی معیار، نہ کہ تعداد۔ ہم نے زیادہ طلاب کو جلب کرنے کے بجائے کوشش یہ کی ہے کہ کم طلاب لیکن معیاری، جو واقعاً باہدف ہوں اور واقعاً پڑھنے کی بھی استعداد رکھتے ہوں اور آگے بھی اس چیز کو لے جا سکتے ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت ہمارے پاس کل 2 سال کے بیجز میں 17 طلاب ہیں، جن میں سے 3 گریجویٹس تھے اور 14 انٹرمیڈیٹ پاس ہمارے پاس آئے تھے، اور اس وقت وہ لوگ تقریباً وہ جو 3 طلاب ہیں جو کہ گریجویٹس تھے، اس وقت ایجوکیشن، انٹرنیشنل ریلیشنز اور پولیٹیکل سائنس میں ماسٹرز کر رہے ہیں کراچی یونیورسٹی سے، اور اسی طریقے سے جو لوگ انٹرمیڈیٹ پاس آئے تھے وہ اسلامک اسٹڈیز میں بیچلرز کرنے کے ساتھ ساتھ سوشیولوجی، پولیٹیکل سائنس، انٹرنیشنل ریلیشنز، ایجوکیشن، عربک، اکنامکس، اسلامک ہسٹری، ماس کمیونیکیشن میں مختلف تعداد، مثلاً سوشیولوجی میں 5 طلبہ بیچلرز کر رہے ہیں، پولیٹیکل سائنس میں 5 طلبہ کر رہے ہیں، اسی طریقے سے ان کی تعداد مختلف ہے۔
ظاہر ہے کہ اس مدرسے کی طرف جلب کرنے کے لیے ہمیں ایک داخلہ مہم بھرپور چلانی تھی، جس کو انشاءاللہ کوشش یہ کی گئی کہ اس میں کوئی کمی نہ رہے، تمام مساجد، تمام جتنے بھی ایجوکیشنل سینٹرز تھے وہاں پہ ان کے بروشرز، وہاں پہ بینرز، یہ سب چیزیں لگائی گئی۔ اسی طرح پچھلے سال ہم نے ایک سمر کیمپ 15 روزہ باہر کے اسٹوڈنٹس کے لیے رکھا، یونیورسٹی اور انٹرمیڈیٹ پاس بچوں کے لیے گرمی کی چھٹیوں میں، تاکہ ہم انہیں مدرسے کی طرف جذب کر سکیں۔ اسی طرح مختلف مواقع پر اسٹالس لگائے گئے، سروے فارمز ہم نے مختلف کتب میلے میں سروے فارمز اکٹھا کیے، اسی طرح پیرنٹس کاؤنسلنگ کے لیے بھی کوششیں جاری رہیں۔ اس کے بعد جو داخلے کا طریقہ کار تھا، ظاہر ہے کہ جب ہماری پالیسی یہ تھی کہ ہمیں معیار رکھنا تھا، لہٰذا ہم نے کافی سارے فلٹرز لگائے، جن فلٹر سے گزر کر ان بچوں کا انتخاب ہوتا ہے۔ ان فلٹرز میں سب سے پہلے ایک انٹری ٹیسٹ ہوتا ہے دینی معلومات کے حوالے سے، پھر ان کا آئی کیو ٹیسٹ ہوتا ہے، میموری ٹیسٹ بھی ہوتا ہے، لینگویج ٹیسٹ جس میں انگلش ٹیسٹ ہوتا ہے، ایسے رائٹنگ بھی دی جاتی ہے ان کو، اور اس کے بعد انٹرویو لینے کے بعد انہیں ایک 15 روزہ فاؤنڈیشن کورس کروایا جاتا ہے، جس کے بعد اس فاؤنڈیشن کورس میں ہم مدرسے کے اہم خد و خال ان کو بتاتے ہیں، مدرسے کا ویژن سمجھاتے ہیں، اور یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ انہیں کس طرف جانا ہے۔ اور اس فاؤنڈیشن کورس کے بعد ہم اپنے داخلے کو اختتامی مراحل تک پہنچاتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ اس بات کا بالکل خیال رکھا گیا ہے کہ یونیورسٹی تعلیم کی وجہ سے حوزوی تعلیم متاثر نہ ہو جائے، لہٰذا ہم نے تقریباً وہی حوزوی نصاب رکھا ہے جو قدیم زمانے سے حوزجات میں رائج ہے، البتہ جدید طرز تعلیم کے ساتھ۔ یہی وجہ ہے کہ ہم حوزے کے 3 سال کا کورس تقریباً 2 سال میں مکمل کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں، اور نہ صرف کورس زیادہ پڑھایا بلکہ معیاری بھی پڑھایا، جس کا ثبوت تمام پاکستان کے شیعہ مدارس میں ہونے والے حوزہ علمیہ قم کے معیاری امتحانات ہیں، جس میں ہمارے طلباء نے اوسطاً 88.3% سے کامیابی حاصل کی، اور ہمارے ایک طالب علم نے 97% تک مارکس حاصل کیے۔ حوزوی اور یونیورسٹی کی تعلیم کی ایکسلنس کے ساتھ ساتھ مدرسے کے اخلاقی ماحول کو بہتر رکھنے کی طرف بھی بھرپور توجہ دی گئی ہے، تاکہ نجف اشرف اور قم مقدس کے معنوی ماحول کو کسی حد تک برقرار رکھا جا سکے۔ اس کے لیے ہم نے مختلف روزانہ کے اجتماعی دعائیں اور زیارات کا نظام، ہفتہ وار روزہ، ہفتہ وار درس اخلاق، اجتماعی اعتکاف، اعمال شب قدر، اعمال ام داؤد اور اس جیسے معنوی پروگرامز کو رکھا، تاکہ ان کی اخلاقی تربیت ہو سکے۔ اس مدرسے میں اس کے علاوہ اور بھی بہت کچھ ہو رہا ہے اور بہت کچھ ہونا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ ہمارے پاس وقت کم ہے۔ قبلہ صاحب کی بہت ہی اہم دقائق میں لے رہا ہوں، مجھے احساس ہے، لہٰذا انشاءاللہ پھر کبھی کسی اور موقع پر آپ کو تفصیل سے اس مدرسے کے بارے میں بتائیں گے۔ آخر میں صرف میں یہ بتانا چاہوں گا کہ ہمارے مستقبل کے جو پلانس ہیں اور جو فیوچر پروسپیکٹس ہیں، ہم کن لائنس پہ کام کرنا چاہتے ہیں، اس میں کچھ شارٹ ٹرم ہیں اور کچھ لانگ ٹرم ہیں، لیکن میں صرف ایک فہرست گنا دیتا ہوں تاکہ پھر ہم قبلہ کو زحمت دے سکیں۔ سب سے پہلے اس وقت جو کام ہو رہا ہے وہ ظاہر ہے مدرسے کے توسیع، اس کی بلڈنگ کو ہمیں وسعت دینی ہے، تاکہ جو ہے آئندہ آنے والے طلاب کے لیے ہمارے پاس انتظامات ہو۔ لائبریری کو ہمیں جدید سہولیات سے آراستہ کرنا ہے، ایک ڈیجیٹل لائبریری کا بھی انشاءاللہ پروگرام ہے کہ جلد از جلد اس کا اجرا کیا جائے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس بہت پریشر ہے باہر سے طلاب کا، جو کہ ہاسٹل میں رہ نہیں سکتے ہیں، وہ بھی آ کر پڑھنا چاہتے ہیں، اس لیے اس کے لیے ہم لوگ شارٹ کورسز کا انعقاد کرنے والے ہیں، اور انشاءاللہ اس سال کے مارچ کے مہینے میں ہم ایک مہینے کا شارٹ کورس رکھیں گے جو سیٹرڈے سنڈے پر مشتمل ہوگا، اور ان 16 کلاسز میں ہم باہر کے طلاب کو بھی انشاءاللہ علم دین کے زیور سے آراستہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور اسی شارٹ کورسز کو منعقد کرنے کے لیے ایک سیمینار ہال کی پیشکش کی گئی ہے، سر محمد والے محمد صلی اللہ محمد والے محمد والے
नहीं लूँगा, सिर्फ इस लिस्ट को हम पूरी कर देते हैं कि हम हमारी पूरी कोशिश है कि हौज़े इल्मिया कुम से भी इस मदरसे को एफिलेट किया जाए, और इसी तरीके से तुलाब के मेडिकल चेकअप्स, ईरान ट्रिप, मदरसे के खसूसी सॉफ्टवेयर को डेवलप करना, मदरसे की अपनी वेबसाइट होना, और इंशाल्लाह अगर खुदा ने तौफीक दी तो हम ऑनलाइन कोर्सेज का इजरा को भी अपने प्रोग्राम में रखते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों का मैंने वक्त लिया। एक सलवात पढ़ दें, मोहम्मद की सलामत भेजे मोहम्मद वाले। जानी कदर आपसे इल्तिमास है कि क़िबला काबा की तबीयत खासी नासाज है, इसलिए आपने फरमाया है कि वो जो मुकर्रर वक्त था इतनी देर शायद गुफ्तगू ना फरमा सकें, लेकिन सवाल और जवाब की क़िबला ने मरहमत फरमाई है, सवाल और जवाब होंगे, मौजू से मुतालिक भी होंगे। और आप हज़रात से गुजारिश है कि एक बार आवाज़ बुलंद दुरूद खुशनूदी इमाम ज़माना और सेहत व सलामती और जल्द अज जल्द बहाली तबीयत आयतुल्लाह सैयद अख़्तर ग़रवी साहब के लिए बावजह बुलंद इरसाल फरमा दें। मोहम्मद यकीनन हमारी खुशकिस्मती है कि आप तशरीफ़ फरमा है, हमारी गुजारिश को आपने कबूल फरमाया, और इस प्रोग्राम के इनेकाद में यकीनन क़िबला काबा की तो नायत है ही, यकीनन जनाब सैयद नजमुल हसन साहब के भी हम मोतरफ़ हैं, शुक्रगुजार हैं कि उनकी ज़ाती दिलचस्पी के सबब से ये प्रोग्राम मुनक़िद हो सका है। क़िबला काबा इस मदरसे में दूसरी बार तशरीफ़ लाए हैं, पिछले से पिछले साल भी क़िबला काबा ने कदम रंजा फरमाए थे यहाँ पर, जामा इमामिया के दारुल मुताल्लिक़ को देखा था, और एक नादिर किताब इसके लिए क़िबला काबा ने ख़ुद फरमाया था कि किताब मुझे कहीं नहीं मिली, अमाली मुर्तज़ा गालिबन, उसकी भी कॉपी हमने यहाँ से क़िबला की खिदमत में पेश की थी। आप हजरात के लिए मैं अर्ज़ कर दूँ कि क़िबला काबा के मुतालिक यानी कुछ कहना जो है सूरज को चराग दिखाने के मुतरादिफ है और ना इसका मौका है, बस आप हजरात से एक बार फिर इल्तिमास है कि बावाज़ बुलंद दुरूद भेजें ताकि क़िबला काबा अपनी तकरीर का आगाज़ फरमाएँ। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله العلي العظيم جناب حجة الإسلام والمسلمين دكتور عقيل موسى صاحب جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا حیدر عباس صاحب دانشمند عزیز جناب میر علی حسین علی صاحب اور جملہ عزیز و معزز و معزز حاضرین میں آپ حضرات کی محبتوں کا سراپا سپاس گزار ہوں
और इस तवज्जो का ममनून हूँ कि आप मेरे मारूजात समाअत फरमाते हैं। शर्मिंदा अपनी तबीयत से हूँ कि वो वक्त के तकाजे का साथ नहीं दे पाती। इस वक्त भी जहन और तबीयत इस कदर बिखरी हुई है, जहन इस कदर बिखरा हुआ है कि मुझे नाम लेने में भी तरतीब अस्मा में बेख्तियार तसामुह हो रहा है। जो आज का मौजू है इल्म और ज़राए तहसील इल्म, ये मौजू बहुत अहम है, बहुत तवज्जो तलब है, इसलिए भी कि इस पूरी कायनात में तन्हा इंसान है जिसका वजीफा है तहसील इल्म। इंसान के अलावा ये वजीफा और किसी को सुपुर्द नहीं किया गया कि वो तहसील इल्म करे। जितने मौजूदात हैं उनको उनके अपने वजूद के बाकी और बरकरार रखने के लिए जितने इल्म की ज़रूरत है वो उनके अंदर इन बिल्ट मौजूद है, लेकिन ये सिर्फ इंसान है जिसमें इस्तेदाद तहसील इल्म रख कर उसे आज़ाद छोड़ दिया गया है कि अब वो है और आलम, इस आलम में रहते हुए भी अगर वो आलिम न बन सके तो हैफ है। इन दोनों अल्फाज में एक निस्बत है। आलम, हम जिस दुनिया में रह रहे हैं इसको कहते हैं आलम। अभी अरबी सर्फ की बहस है, आलम तो इसमें फ़ाइल है, आलम क्या है? आलम खातम, ये फ़ाइल ये वज़न बना है अरबी में ये बताने के लिए कि मायुफ़अलु बिह, फ़ाअल मायुफ़अलु बिह, खातम मायुख्तमु बिह, आलम मायुअलमु बिह। मानी ये हैं कि जब कोई फ़िल किसी शय के ज़रिए से अंजाम पाता है तो उसको फ़ाअल कहते हैं, फ़ेल अंजाम देने वाले को फ़ाइल कहते हैं और जिस वसीले से फ़ेल अंजाम पाए उसे फ़ाइल कहते हैं। ज़ेर ज़बर में ये फ़र्क है। ख़त्म करना यानी मुहर लगाना, ख़ातिम मुहर लगाने वाला, ख़ातम उस मुहर को कहते हैं जिसके ज़रिए से मुहर लगाई जाती है, ख़ातम मुहर को खातम कहते हैं। आलिम इल्म हासिल करने वाला, आलम वो शय जिसके ज़रिए से इल्म हासिल किया जाए। रब्बे अकबर ने इस पूरी कायनात को इस सलीक़े से बनाया है, इस हिकमत से बनाया है कि इस कायनात का नाम आलम रखा, यानी इस कायनात के हर हर जुज्व से इंसान इल्म हासिल कर सकता है। इसलिए इसका नाम है आलम। हमें वजूद आलम बना कर भेजा और ये लुत्फ है उसका कि जहां बना कर भेजा उस आलम को ही आलम करार दिया। ये ज़मीन या आसमान,
इसके ज़र्रे ज़र्रे सब ज़राए तहसील इल्म में शामिल हैं। एक जुमले में पूरा मौजू सिमट गया। आपको ज़राए तहसील इल्म की जुस्तजू है ना, किस ज़रिए से इल्म हासिल होगा। जो कुछ हद निगाह बशरी में सूरज की रोशनी में नज़र आ रहा है वो हर शय वसीले इल्म बन सकती है। और मिसाल मौजूद है, साइंटिस्ट क्या करते हैं, किसी दरख्त की एक पत्ती ले ली, उस पर अपनी सारी तवज्जो मरकूज कर दी, एक दुनिया इल्म की आबाद हो जाती है। किसी दरख्त की छाल ले ली, उस छाल पे सारी तवज्जो मरकूज कर ली, इल्म के नए दरवाजे खुल गए। एक परे का भी यहाँ इजाफी और बेगरज व गायत नहीं है, काई भी यहाँ बेकार नहीं है, रेत के जर्रे बेकार नहीं है। आखिर सनात किसकी है, बेकार कैसे हो सकती है, बेकार कैसे हो सकती। घास की पत्तियाँ, रेत के ज़र्रे, हर चीज़ के पीछे इल्म का एक दरवाज़ा छुपा हुआ है। हर छोटे से छोटे ज़र्रे के पीछे इल्म का ख़जाना छुपा हुआ है। और ये इसलिए है कि इस पूरी कायनात का बनाने वाला वो सरबसर इल्म है। कल भी मैंने ये जुमला अर्ज़ किया था आर्ट्स काउंसिल की तकरीर में कि अल्लाह सुबहानहु व तआला को आलिम कहना मजाज है। बहुत से लोग जब कुछ तहरीर लिखते हैं तो नीचे लिखते हैं वल्लाहुल आलम या वल्लाहुल आलिम, ये सब मजाज है। अल्लाहु हुवल इल्म, अल्लाह खुद ऐन इल्म है, सरबसर इल्म है वो। मुश्तक की बहस जो उसूल फ़िक्र में होती है उसको तो छेड़ने का यहाँ मौका ही नहीं है, लेकिन इल्म कलाम में दूसरे उन्वान से ये बहस होती है, इल्म उसूल में अलग उन्वान से होती है, इल्म कलाम में मुश्तक की बहस अलग उन्वान से होती है। जब हम कहते हैं अल्लाह सुबहानहु व तआला आदिल है और फिर ये बहस होती है कि वो आदिल है या आयन आदिल है, वो आलिम है या आयन इल्म है, और फिर इसमें भी एक इम्तियाज है, एक बहस और आगे बढ़ती है कि कभी हम आदिल इल्म इन कलिमात को मुबालिगे के उन्वान पर इस्तेमाल करते हैं। अगर कोई शख्स बहुत ज़्यादा अदालत करता है तो हम कह देते हैं ये अदालत ने आदिल नहीं आयने आदिल है। क्या अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए हम बरसबील मुबालिगा इस्तेमाल करते हैं या बरसबील हकीकत? नहीं, बरसबील मुबालिगा नहीं है, बरसबील हकीकत। अल्लाह सुबहानहु व तआला आयने इल्म, चूँकि इल्म उसकी सिफत ज़ात है और हमारे यहाँ मुकर्रर है ये चीज़ कि अल्लाह के सिफात सुबूतिया आयन ज़ात हैं, ज़ायद बर ज़ात नहीं है। अल्लाह यानी ज़ायद बर ज़ात होना और आयन ज़ात होना, ये बहस जो है लफ्ज़ों में तो दीनियात की पहली किताब में मौलवी फरमान अली साहब की दीनियात की पहली किताब में लोग रट लेते हैं, बच्चों को रटा देते हैं सिफात सबूतिया और सिफात सलविया, लेकिन समझने से ताल्लुक़ रखती है ये बात कि सिफात का आयन ज़ात होना क्या मानी रखता है। जब हम किसी शख्स के लिए कहते हैं कि यह आलिम है तो हमें मालूम है कि यह शख्स पहले जाहिल था, बाद में इसने इल्म हासिल किया तो आलिम हो गया। यानी हम जानते हैं कि इल्म एक अलग वस्फ है, इल्म एक अलग सिफत है, उस सिफत को हासिल करने और अपने अंदर पैदा करने यानी उस सिफत से इत्तेसाफ के बाद
उस सिफत के साथ मुतलबिस होने के बाद ये शख्स आलिम कहलाया, यानी ये सिफत इसकी जाती नहीं है, यानी सिफत अलग है, मौसूफ अलग है। अमीरुल मोमिनीन अलैहि सल्लतु वस्सलाम तौहीद के मबाहिज में इरशाद फरमाया है नहजुल बलागा में कि हर सिफत गैर मौसूफ है, हर मौसूफ गैर सिफत है। अल्लाह की सिफतों को इस तरह कयास ना करो। अल्लाह सुबहाना व तआला ऐसा नहीं कि कोई ज़ात है अलग और सिफत इल्म है अलग, उस सिफत से मुत्तसिफ होने की बिना पे वो आलिम है। ये तौहीद नहीं सनवियत है, ये डुअलिटी है, दो चीज़ों के कायल हैं आप। अशायरा के इल्म कलाम में यही मुश्किल है कि वो तमाम सिफतों को कदीम जानते हैं, तो मालूम हुआ एक ज़ात कदीम नहीं, आठ कदीम है। सनवियत व तसलीस से भी बात आगे चली गई, सब नहीं लेकिन उनमें से बड़े नाम हैं जो सिफात को कदीम जानते हैं और रब अकबर को उन सिफात से मुत्तसिफ जानते हैं, यानी सिफतों को जायद बर ज़ात जानते हैं। मकतब अहले बैत में ये चीज़ मुकर्रर है, मुबरहन है, बुरहान के साथ, दलील के साथ, हर तरह की दलील, चाहे वो दलील मंतकी हो या दलील शहूदी हो, दलील कशफी हो, दलील हसूली हो या दलील हजूरी हो, मुबरहन है, ये हकीकत साबित है कि ये सिफतें ऐन ज़ात इलाही हैं। यानी एक ही हकीकत है, आप उसे चाहे इल्म कहें या अल्लाह कहें, आप उसे इल्म कहें या कुदरत कहें, आप उसे इल्म कहें या हयात कहें, वो आयने हयात है। अब जहाँ भी हयात है वो उस ज़ात हय्यु क़य्यूम का फैज़ान है, उसकी चश्मे करम है तो हयात है, चश्मे करम नहीं है तो हयात नहीं। कायनात की हर शय के पीछे इल्म इसलिए है कि बनाने वाला आयने इल्म है, उसने खल्क फरमाया है हर चीज़ को इल्म की बुनियाद पर। चूँकि इल्म की बुनियाद पर बनाया इसलिए हर हर ज़र्रे वजूद, हर हर मौजूद, चाहे वो दीदा वजूद मरई वजूद हो या ना मरई, चाहे वो दिखाई देने वाले वजूदात हो मौजूदात हो या दिखाई ना देने वाले वजूदात और मौजूदात हो, सब के पीछे इल्म है। और इसलिए हर चीज़ हमारे लिए वसीले तहसील इल्म है। इसीलिए किसी चीज़ के सामने से भी गाफिल नहीं गुजरना चाहिए, किसी चीज़ को भी गफलत से नहीं देखना चाहिए। अलबत्ता कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अब कन्वेंशनल सिस्टम में आ गई हैं कि ये ज़रिए तहसील इल्म है, स्कूल, मकतब, मदरसा, किताब, लोहो कलम, उस्ताद। यकीनन ये चीज़ें हमारे मुआशरे में, हमारे तजर्बे में ज़ाहरी वसाइल इल्म है और लाजमी वसाइल इल्म है, इनसे बेनियाज नहीं हुआ जा सकता। पूरी दुनिया में एजुकेशन फिलॉसफी और एजुकेशन सिस्टम और एजुकेशनल पैटर्न्स और एजुकेशनल करिकुलम, इन सब पे रिसर्च होती है। हर मुल्क में पूरी पूरी मिनिस्ट्रीज हैं जो काम करती हैं, एजुकेशन मिनिस्ट्री, और दुनिया के बड़े दिमाग उसमें मसरूफ़ कार रहते हैं, निसाब मुकर्रर करते हैं, बच्चों की नफ्सियात पे काम करते हैं, चाइल्ड साइकोलॉजी पे काम करते हैं कि एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से उनको किस उम्र में हमें कौन सी इल्मी ग़िज़ा देनी चाहिए। मगर गालिबन भोजानी हाल के सेमिनार में मैंने मुतवज्जह किया था कि अभी इस पर जिस जाविये से काम होना चाहिए नहीं हो रहा है, बल्कि शुरू भी नहीं हुआ है। इस वक्त पूरी दुनिया जो करिकुलम सिलेबस डिज़ाइन कर रही है वो सिर्फ जॉब ओरिएंटेड या मनी ओरिएंटेड है।
हकीकत ये, जितने कोर्सेज डिज़ाइन हो रहे हैं सब मनी ओरिएंटेड है, कोई ह्यूमैनिटी ओरिएंटेड नहीं है, वैल्यू ओरिएंटेड नहीं है, गॉड ओरिएंटेड नहीं है, खुद एजुकेशन नॉलेज ओरिएंटेड नहीं है, मनी ओरिएंटेड है। कितना बड़ा नुकसान है। इन रह के तो मीरवी बे तुर्किस्तान अस्त, ये सिरात मुस्तकीम नहीं है। हासिल कर रहे हैं एजुकेशन जो कि नॉलेज ओरिएंटेड नहीं है, क्या है, मनी ओरिएंटेड। ये सच्चाई है, बरहना सच्चाई, तल्ख सच्चाई, जिसके नतीजे में ये हो रहा है कि वो कई बरस से मैं ये जुमला कह रहा हूँ, पुराना हो गया, मगर पुराना वैसे होगा नहीं जब तक कि आप इसकी तलखी को चख ना लें। हजरत डार्विन रिजवानुल्लाह ताला अलैह, फरमा गए हैं कि ये इंसान जो है बंदर से वजूद में आया, लेकिन आइंदा जो हमारी सोशल हिस्ट्री लिखी जाएगी उसमें शायद ये लिखना पड़े मुअर्रिख को कि जदीद बंदर इंसानों से वजूद में आए। मॉडर्न मंकीज, मॉडर्न चिंपैंजीज, चूंकि जो तालीम दी जा रही है उसमें इंसानियत तो सिखाई नहीं जा रही, उसमें अखलाक सिखाए नहीं जा रहे। आज जो दुनिया में टेररिज्म है, इस टेररिज्म की गहरी बुनियादें आज के एजुकेशनल सिस्टम में भी हैं। वो एजुकेशनल सिस्टम जो नॉलेज ओरिएंटेड नहीं है बल्कि मनी ओरिएंटेड है। आज जो गेम्स आ रहे हैं बच्चों के लिए, गेम्स, कंप्यूटर गेम्स, किस एज ग्रुप के लिए आते हैं? 4 साल का बच्चा, 5 साल का बच्चा, 6 साल, 7 साल, 8 साल, 10 साल, 12 साल तक के बच्चों के जो गेम्स आते हैं, ये रिलीजियस सेमिनरीज तो बना नहीं रही हैं गेम्स? अगर रिलीजियस सेमिनरीज बना रही होती तो फौरन इल्ज़ाम लग जाता कि ये तो बचपन ही से टेररिस्ट बनाते हैं। लेकिन इन तमाम गेम्स में कुछ नहीं है सिवाय ये कि टैंक कैसे चलाया जाए, बंदूक कैसे चली जाए, हमला कैसे किया जाए, इसे कैसे उड़ाया जाए, उसे कैसे फना किया जाए। ये बच्चा जो बैठ के कंप्यूटर पर सिर्फ मार धाड़ के गेम्स खेल रहा है, ये अमली जिंदगी में क्या करेगा? कौन सी साइकोलॉजी तामीर हो रही है? ये कौन सी साइकोलॉजी तामीर हो रही है? कौन लोग हैं जो इस तरह का गेम बना रहे हैं? मकसद क्या है? क्या इन्होंने ये समझ रखा है कि इंसान बुनियादी तौर पर दरिंदा है? चाइल्ड साइकोलॉजी क्या दरिंदगी की साइकोलॉजी है कि उसे इसी किस्म के गेम्स में आसूदगी मिलेगी? इस पे कोई सहाफी कलम नहीं उठा रहा है। रिलीजियस सेमिनारीज बना रही हैं, मदरसे बना रहे हैं, मस्जिदें बना रही हैं, ट्रस्ट बना रहे हैं, अलहादी ट्रस्ट बना रहा है, या क्रिश्चियन चर्च बना रहे हैं? नहीं, किसी मजहब में ये काम नहीं हो रहा है। ये वो सो कॉल्ड कैपिटलिस्ट अप्रोच है जो पूरी इंसानियत को एक कमोडिटी समझता है। एक कमोडिटी समझता है, इंसानों को घोड़े और गधे की तरह ट्रीट करता है। जैसे घोड़ों का चारा मुअय्यन किया जाता था, एडम स्मिथ की इकोनॉमिक्स पे जो किताबें पढ़िए और उस पर जो तनकीदें आई हैं देखिए, देखिए कि उसमें किस तरह चार्ट बनाया है कि कितने बरस घोड़े की कितनी गजा हो, कितनी गजा दो, कितना दौड़ाओ कि वो
जब ज़रूरत के काबिल ना रहे तो फिर बांध के चारा ना देना पड़े, ये नुकसान ना उठाना पड़े, फिर मर जाए। यही काम हमारे उन बच्चों के साथ हो रहा है जो कॉल सेंटर्स में काम कर रहे हैं। इतना काम लो, इतनी तनख्वाह दो, और जब ये काम के काबिल ना रहे तो फिर जीने के काबिल भी ना रहे। जो करिकुलम डिज़ाइन हो रहे हैं, जो वर्क डिज़ाइन हो रहा है, सब में जहर घुला हुआ है, कहीं दानिस्ता तौर पर, कहीं ना दानिस्ता तौर पर। हमें अपने तालीमी निज़ाम और करिकुलम को उनके पैटर्न पर नहीं बनाना चाहिए, उस नमूने को नहीं अख्तियार करना चाहिए, उसे रिजेक्ट कर देना चाहिए। हमारे पास अपनी ओरिजिनल फिक्र होनी चाहिए, और हमें बैठ के ये सोचना चाहिए कि जिस तरीके, वही मिसाल दोहरा लूँ, मुफीद है इसलिए दोहराने की बात है, दुनिया के तमाम ममालिक में बैलेंस डाइट की एक स्टैंडर्ड थ्योरी है कि एक इंसान को एक प्लेट खाने में क्या क्या मिलना चाहिए। डॉक्टर फजल पाश साहब तशरीफ फरमा, ये मुझसे ज़्यादा बेहतर इस पर रोशनी डालें, अगर मैं भूल जाता हूँ हमेशा, गालिबन आप मेडिकल डॉक्टर नहीं, ये फाइनेंस के आदमी है, मैं इन्हें मेडिकल का समझता रहा हूँ। खुद डॉक्टर अकील मूसा जामे बैन अल-इल्मैन, बहमदिल्ला इल्म दीन में भी फाजिल इंसान है और इल्म तिब में भी MBBS डॉक्टर, परवरदिगार इन्हें देर तक खिदमत का मौका था। ये खुद वजाहत करेंगे कि बैलेंस डाइट का एक पूरी दुनिया में एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, जोग्राफियाई एतबार से हर मुल्क का अलग अलग 19-20 थोड़ा सा हो जाता है कि विटामिन्स का बैलेंस क्या होना चाहिए, प्रोटीन का बैलेंस क्या होना चाहिए, कितना क्या होना चाहिए, कितना गोश्त खाएं, कितनी सब्जी खाएं, कितनी रोटी, कितना चावल, एक प्लेट में एक वक्त में एक इंसान को कितना मिलना चाहिए। ये बैलेंस डाइट हमारे इस पूरे निज़ाम जिस्म की ज़रूरियात के मुताबिक बनाई गई है कि हमें क्या क्या ज़रूरत है। एज वाइज इसमें तब्दीली होती है, बच्चे की बैलेंस डाइट वो नहीं है जो एक 40 बरस के जवान की, 40 बरस के जवान की वो डाइट नहीं है जो एक 60 बरस के बूढ़े की, तब्दीली होती है। एजुकेशन में हमें ये देखना चाहिए कि हमारी रूह और हमारे नफ्स की गिज़ा के लिए बैलेंस्ड एजुकेशन सिस्टम क्या हो सकता है। ये जो हम बच्चे को 5 बरस के बच्चे के लिए जो कोर्स बनाया है उसमें कौन कौन से मजामीन होने चाहिए जो उसकी रूह की कुव्वतों को बढ़ाएं, 15 बरस के बच्चे के लिए क्या होना चाहिए, 25 बरस के बच्चे के लिए क्या होना चाहिए। अगर नॉलेज ओरिएंटेड, वैल्यू ओरिएंटेड, ह्यूमैनिटी ओरिएंटेड एजुकेशन थ्योरी और एजुकेशन सिस्टम वजूद में आएगा तो वो मसाइल नहीं होंगे कि आप बालिगों के मसाइल नाबालिगों को पढ़ा रहे हैं उसी का। ये जो नाबालिग लेवल पे सेक्स एजुकेशन दी जा रही है और पूरी दुनिया में वावल है, सिर्फ मशरकी दुनिया में थोड़ी है, अमेरिका में भी है, यूरोप में भी है, जहाँ थोड़ी बहुत इंसानियत है वो कराह रहे हैं कि क्या हो रहा है, ये सिर्फ मुसलमान जहन थोड़ी तड़प उठता है। आप इंटरनेट पे जाइए देख लीजिए, दूसरे भी एहतजाज करते हैं कि ये क्या है, आप 6 बरस के बच्चे को, 7 बरस के बच्चे को, 9 बरस के बच्चे को क्या सिखाना चाहते हैं। और ये अजब हिमाकत है कि मछली के बच्चे को तैरना सिखाने की आपने कसम खा रखी, यानी एजुकेशन के लिए जो वक्त मुअय्यन है उसे जाया कर रहे हैं आप, उस वक्त बर्बाद कर रहे हैं। बहरहाल ये तो दरमियान में गुफ्तगू आ गई, गुफ्तगू ये हो रही थी कि इस पूरी कायनात में हर चीज़ ज़रिए इल्म इल्म है, अलबत्ता हमें जो निसाब बनाना चाहिए वो ऐसा मुतवाज़िन निसाब हो कि जो हकीकतन एजुकेशन और नॉलेज ओरिएंटेड हो, वैल्यू ओरिएंटेड हो, ह्यूमैनिटी ओरिएंटेड हो। उसके बाद जो भी निसाब बनेगा, जो किताबें होंगी, जो उस्ताद होंगे, जो मदरस होगा, जो मदरसा होगा, वो यकीनन मुसमेरे समर होगा, यानी नतीजा खेज होगा।
ये चीज़ें ज़ाहरी वसीला वसाइल हैं। जितनी भी हम थ्योरी डेवलप कर लें और जो भी निसाब बना लें, यानी हम तमाम उलूम पर इस नुक्ते नज़र से गौर करें कि कौन सा इल्म नफ्स इंसानी में कौन सी कुव्वत पैदा करता है, ये कहीं आपको चैप्टर मिलेगा नहीं। हर्बर्ट स्पेंसर की एजुकेशन पे किताब उठाकर पढ़ लीजिए, या जॉन डेवी की उठा के देख लीजिए, या उसके बाद जिन लोगों ने लिखा है प्योर एजुकेशन पर, इस तालिबे इल्म ने वो किताबें हर्फ हर्फ पढ़ी हैं। ये बहस है ही नहीं उनके सामने कि कौन सा इल्म नफ्स इंसानी में कौन सी कुव्वत बेदार करता है। जैसे आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं और आपके पास जो कमजोरी है, अगर कैल्शियम की कमजोरी है तो कैल्शियम आपको देते हैं, बॉडी में आयरन की कमजोरी है तो आयरन देते हैं, हीमोग्लोबिन कम है तो उसके लिए आयरन देते हैं, और चीज़ें देते हैं, एंटीबायोटिक देते हैं जो उसके साथ सपोर्ट में आपको और विटामिन्स दे देते हैं। किस लिए? कि जिस्म को किस कुव्वत की ज़रूरत है, कौन सा एलिमेंट कम हो रहा है, क्या देना चाहिए। रूहानी तौर पर एक इंसान, एक बच्चा अगर बुज़दिल है तो उसके लिए क्या करते हैं आप, कुंद ज़हन है तो उसके लिए क्या करते हैं आप, अगर बखील है तो उसे सखी कैसे बना सकते हैं आप, अगर गीबत उसकी आदत है तो ये गीबत की आदत कैसे छुड़ा सकते हैं आप, अगर उसमें हसद की बीमारी है तो कैसे दूर कर सकते हैं आप। एक बैलेंस्ड पर्सनालिटी ह्यूमन बीइंग को हसद करना ही नहीं चाहिए, बखील होना नहीं चाहिए, हद से ज़्यादा इसराफ करने वाला नहीं होना चाहिए। बैलेंस शख्सियत को जैसा होना चाहिए, इस बैलेंस शख्सियत को बनाने के लिए एजुकेशन सिस्टम में क्या चीज है, और अगर एजुकेशन सिस्टम में एक बैलेंस्ड ह्यूमन बीइंग नहीं बन सकता तो फिर बताइए खुदा कहां बनेगा, ये कहां बनेगा, कल कारखानों में, टाइल्स की मिलों में, कहां बनेगा। यही इदारा एजुकेशन सिस्टम वो है जो बैलेंस्ड ह्यूमन बीइंग बनाता है। तो इस नुक्ते नज़र से हम पहले उलूम पर काम करें, कॉमर्स पढ़ने से मार्केट में हमारी वैल्यू क्या होगी ये अलग है, जॉब हमें क्या मिलेगी ये अलग है, कॉमर्स पढ़ने से हमारे नफ्स में कौन सी कुदरत पैदा होगी, कौन सी फैकल्टी डेवलप होगी, मैथमेटिक्स पढ़ने से हमारी फैकल्टी कौन सी डेवलप होगी, फिज़िक्स पढ़ने से क्या फ़ायदा होगा। पुराने उलमा दोनों जगह नक्स पैदा हुआ, दीनी मदारिस में भी दुनियावी मदारिस में, पुराने उलमा सिर्फ इल्म दीन के लिए कुरान और हदीस नहीं पढ़ते थे, मंतिक पढ़ते थे, रियाजियात पढ़ते थे, अदबियात पढ़ते थे, इमराउल कैस का कसीदा कितना फहश कसीदा है वो भी पढ़ते पढ़ाते थे। क्यों पढ़ते पढ़ाते? बैलेंस तालीम का तसव्वुर था। अगरचे रिटन ये फिलॉसफी कहीं मौजूद नहीं है, लेकिन जिन बुजुर्गों ने बनाया था उन्हें मालूम था ये पढ़ाओगे तो ये नफ्स में कुव्वत पैदा होगी। इसे सब कुछ पढ़ाते थे, और फिर जब एक आलिम दीन होता था तो वो वक्त का सबसे बड़ा आलिम होता था। अब भी हमारे मराजे कराम रियाजी नहीं जानते, मैथमेटिक्स नहीं जानते। हमारे उस्ताद गिरामी कद खुदा उनका साया बरकरार रखे, जनाब आयतुल्ला हसन हसन ज़ादे आमूली, मशहूर है कि वो इल्म इरफान के उस्ताद, रियाजियात के मैथमेटिक्स के ऐसे अजीम व शान उस्ताद हैं कि कज़वीन यूनिवर्सिटी ईरान की, जो साइंसी सब्जेक्ट्स के लिए शोहरत रखती है पहले से, वहाँ के प्रोफेसर उनके सामने आए कि जनाब वाला ये स्पेस ज्योमेट्री के थ्योरम्स हैं जो हमसे हल नहीं हो रहे हैं, ज़रा आप मदद कर दें, और उन्होंने हंसते खेलते ये लो चाय पियो, ये लो नारंगी खाओ, ये लो सेब खाओ, और उसके बाद खड़े होके वही मसाइल हल कर दिए। एक थ्योरम ऐसा नहीं था जो हल ना किया, जो प्रोफेसर नहीं हल कर पा रहे थे।
سر پھر صفحہ تمامہ ہے بر میں قضا اور دوش پر رضا ہے. یہ ہے مجتہد آج وجود رکھتا ہے, آج زندہ حی یرزق. فقیر مجتہد ساتھ میں ریاضی دان, بیلنس شخصیت. تو ہر علم پڑھتے تھے, اب یہ جو نظام بکھرا, اب سوچ نہیں سکتے آپ حضرات کہ اس بکھرے ہوئے نظام کو کیسے سمیٹیں, مگر جب سوچئے گا تو راہیں کھلیں گی. یہ تھک ہار کے بیٹھ جائیے گا کہ کیسے سمیٹیں, کبھی نہیں سمیٹ سکیں گے. بکھیرنے والوں نے وجود بکھیر دیا ہے, لیکن سوچنا پڑے گا. دریا کے بہاؤ کو روکنے کے لیے بند باندھنا پڑے گا, تب روشنی پیدا ہوگی. بہتے چلے جائیں گے تو کوئی برقی قوت آپ کے ہاتھ میں نہیں آئے گا, بند باندھنا پڑے گا. ہمت ہارنے سے کچھ نہیں حاصل ہوگا. تو پہلا مرحلہ یہ ہے کہ ہم سٹڈی کریں کہ کس علم سے کون سی صفت پیدا ہوتی ہے. یہ سب کرنے کے بعد بھی جو نصاب تعلیم بنے گا, یہ نصاب تعلیم, وہ استاد, وہ کتابیں, وہ مدرس, وہ مکتب کافی نہیں ہوگا. کتاب اور استاد دونوں مل کے کافی نہیں ہوں گے. میں صرف یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کتاب تنہا کافی نہیں ہوگی یا استاد تنہا کافی نہیں ہوگا, کتاب اور استاد دونوں مل کے کافی نہیں ہوں گے جب تک کہ ایک تیسرا عنصر درمیان میں نہ آئے. یعنی اس حقیقت سے وابستگی جو عین علم ہے, اللہ سبحانہ و تعالی. جب تک کہ ذکر الہی کا عنصر شامل نہیں ہوگا تعلیمی نظام میں, اس وقت تک یہ علم ہمارے خمیر کے ساتھ گندھے گا نہیں. گندھنا ضروری ہے. پھر میں مثال دوں گا, غالباً یہ تو لاہور میں میں نے عرض کیا تھا ایک مدرسے میں بچوں کی خاطر, پھر عرض کر رہا ہوں. بزرگوں کے لیے نہیں, بزرگ اپنے بچوں کو سمجھائیں گے تو شاید یہ مثال کام آ جائے کہ اگر ہم کسی بچے کو 100 روپے دے دیں اور وہ 100 روپے اپنے جیب میں رکھے رہے تو وہ جیب پھٹ بھی سکتی ہے, روپیہ گر بھی سکتا ہے اور چوری بھی ہو سکتا ہے, کھو بھی سکتا ہے. لیکن اگر وہ بچہ اس 100 روپے میں جا کے فوراً کچھ پھل اور کچھ مٹھائیاں اور کچھ مفید چیزیں خرید کے وہ کھا لے اور کھلا دے اپنے ساتھیوں بھائی بہنوں کو, تو یہ پیسہ کبھی کھوئے گا نہیں, ضائع نہیں ہوگا, چوری نہیں جائے گا, اس کا جزو وجود بن گیا. جزو وجود بن گیا. یہی حال علمی اصطلاحوں کا ہے. ہم کسی بھی علم کے مٹھی بھر اصطلاحیں رٹ لیں, یاد کر لیں, ٹرمینالوجیز, ڈیفینیشنز, فارمولے, یہ سب ہم رٹ لیں, پڑھ لیں, یاد کر لیں اور اسے اپنی زندگی کا حصہ نہ بنائیں تو یہ کبھی بھی سب وہ نسیان طاری ہو سکتا ہے یا چوری جا سکتا ہے. لیکن اگر ہم جو علم حاصل کریں اسے اپنی شخصیت کے ساتھ گوندھ لیں, یعنی علم کو عمل کے سانچے میں ڈھال دیں, تو یہ علم کبھی چوری نہیں ہوگا, نہ نسیان طاری ہوگا, نہ سہو طاری ہوگا, نہ بھولے گا آدمی, نہ بھٹکے گا آدمی, نہ بھٹکائے گا کسی کو. ذات معصوم اسی کو کہتے ہیں کہ جہاں علم کی شکل میں نہیں, عمل کی شکل میں ہوتا. ہمارے یہاں تقوی شرط ہے.
अइम्मे मासूमीन के दोष के लिए जो जीनत है वो है रिदाए इस्मत। आलिम के दोष की जो जीनत है वो रिदाए तक्वा है। हमारे मराजे किराम परवरदिगारों का साया बरकरार रखे, इनकी शख्सियतें आप जाके देखें। मासूमीन तो वो हैं, हमारे 14 मासूमीन वो हैं कि जिनके दामने इस्मत पर तरके औला का गुबार भी नहीं है। ये उलमा वो हैं जिनके दामन पर गुनाह का दाग नहीं है। इसी गुनाहगार को हम मरजईयत नहीं देते जी। गुनाहगार, गुनाह, गुनाहाने कबीरा, गुनाहाने सगीरा, एक ही जिंदगी में नहीं। तो असल चीज जो तमाम ज़राए इल्म के साथ है वो खुदा से राबिता रखना है। ये जो कुव्वत है तक्वा या इस्मत, ये तभी पैदा होती है जब जिंदगी में याद खुदा कायम रहे। इसलिए कि वसाइल इल्म में किताब व कलम व उस्ताद व मकतब व मदरस सब कुछ है, मगर ये सब असबाब हैं, मुइद्दात हैं, ज़राए हैं, वसाइल हैं, इल्लत तामा नहीं है। इल्लत तामा किसे कहते हैं? परफेक्ट कॉज। इल्लत तामा, इल्लत तामा के बाद मुमकिन नहीं है कि मालूल वजूद में ना आए। जब परफेक्ट कॉज हो तो इम्पॉसिबल है कि उसका इफेक्ट ज़ाहिर ना हो। इफेक्ट ज़ाहिर हो, कॉज होगा तो इफेक्ट ज़ाहिर होगा। हम देखते हैं कि एक ही क्लास में 10 बच्चे होते हैं, एक ही क्लास है, एक ही निसाब है, एक ही किताब है, एक ही उस्ताद है, बच्चों की इस्तेदाद अलग अलग क्यों होती है? इस्तेदाद एक ही होनी चाहिए। इस्तेदाद के अलग अलग होने के मानी ये हैं कि कोई और फैक्टर भी छुपा हुआ कहीं है। किताब तो एक है, लेक्चर एक है, उस्ताद एक है, एक ही दर्स से उठकर दो बच्चे अलग अलग मफाहिम लेके क्यों जाते हैं? मॉडर्न एजुकेशनल साइकोलॉजी जो कुछ भी कहती हो, मगर यहां हिकमत इलाहिया पोशीदा है। अल इल्म नूर यक्तफहु अल्लाह फी कल्ब मन यशा। इल्म नूर है, अल्लाह सुभानहु व तआला जिसके दिल में चाहता है डाल देता है। चूंकि परफेक्ट कॉज वो है, इल्म तो वही है। आलिम बनने के मानी है जिस पर उसकी ज़ात तजल्ली कर दे वो आलिम है। आलिम बनने के मानी है, और अगर ज़ात हक की तजल्ली किसी के कल्ब पर नहीं है तो वो आलिम नहीं है, वो इल्म का ताजिर है। इस्तिलाहों का, लफ्ज़ों का, लफ्ज़ों की बाजीगरी है, लफ्ज़ी गोरख धंधा है, इल्म नहीं है। इल्म सिर्फ वहाँ होगा जहाँ ज़ात हक़ की तजल्ली होगी। इल्म नाम ही है, लफ्ज़ इल्म नाम है किसी हकीकत के कशफ होने का। इल्म यानी किसी हकीकत को आपने कश्फ किया, डिस्कवर किया। वो जब पर्दे हटाता है तभी तो कश्फ होता है। हमारे हाथों में ये सकत नहीं है कि पर्दा हटा सकें, वही पर्दे डालता है, वही पर्दे हटाता है जिसके लिए चाहता है, जिसमें जितनी सकत देखता है उस पर उतनी तजल्ली करता है। इसलिए असबाब वसाइल इल्म में तमाम ज़ाहरी वसाइल के साथ किताब, कलम, उस्ताद, क्लास, बिल्डिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर, मदरस, मदरसा, सब इसके लाइब्रेरी, इस सब के साथ, यानी मौजूदा जितने वसाइल हैं, इलेक्ट्रॉनिक
इक्विपमेंट्स जितने कंप्यूटर वगैरह वगैरह इन सब की जरूरत है, और इन सब के साथ आखिरी और सबसे बड़ी जरूरत है कि शागिर्द से लेके उस्ताद तक का सबका वाबस्ता बेहक रहना। अल्लाह सुबहानहु व तआला की खातिर कुर्बतन इलल्लाह इल्म हासिल करे इंसान, कुर्बतन इलल्लाह इल्म दे इंसान। जब उस्ताद क्लासरूम में आए तो नियत करके दाखिल हो कि मैं पढ़ा रहा हूँ कुर्बतन इलल्लाह, मैं ये क्लास ले रहा हूँ कुर्बतन इलल्लाह। लड़का घर से निकले तो नियत करके मैं मदरसे जा रहा हूँ कुर्बतन इलल्लाह। फिर देखिए क्या चमक पैदा होगी, क्या नूर पैदा होगा, क्या नूर पैदा होगा। तो असबाब व वसाइल तहसील इल्म में सब चीज़ें ज़रूरी हैं जिनसे आप आशना हैं, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है याद खुदा, ज़िक्र खुदा और अल्लाह सुबहानहु व तआला के साथ कमिटमेंट। अगर हम इसमें कामयाब हो जाएं तो दुनिया में हमें कोई पीछे की सब में ढकेल नहीं सकता। कुरान मजीद की आयत है وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ, तुम ही सरफराज और सरबुलंद रहोगे अगर तुम साहिब ईमान रहोगे। मैंने शुरू में जो आयत जिक्र की थी वो सूरह मुबारक नहल की आयत है, فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُم لَا تَعْلَمُونَ, पूछो सवाल करो। क्या मगरिब की अजान? सवाल करो, अगर तुम इल्म नहीं रखते हो। अजान एक दो जुमले में ताकि गुफ्तगू खत्म हो जाए, और जिस जुमले से शुरू हुई थी उस जुमले के कुरान हकीम ने सूरह मुबारक नहल में इरशाद फरमाया है, सूरह नहल 16वां सूरह है कुरान मजीद, फसअलु अहलज़्ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, अगर तुम्हारे पास मालूमात नहीं है इल्म नहीं है तो जो अहले जिक्र हैं उनसे सवाल करो, उनसे पूछो। इस जुमले पे कभी गौर किया है? होना ये चाहिए था कि अगर तुम्हारे पास इल्म नहीं है तो जो अहले इल्म है उनसे सवाल करो, ये तो नहीं कहा। तुम्हारे पास इल्म नहीं है तो जो अहले जिक्र हैं उनसे सवाल करो। आखिर जिक्र का कलिमा क्यों आया यहाँ? इसलिए आया यहाँ पर ख़ास तौर से इल्म दीन के ताल्लुक से मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। अगर ये आ जाता कि फसअलु अहलल इल्म इन कुंतुम ला तअलमून, अगर तुम्हारे पास इल्म नहीं है तो अहले इल्म से पूछो, ये जुमला तो बहुत वज़नी है। फसअलु अहलल इल्म इन कुंतुम ला तअलमून, हम जैसा कोई जहन लिखता तो यही लिखता, अगर तुम्हें इल्म नहीं है तो जो अहले इल्म है उससे सवाल करो। ये अल्लाह सुबहानहु व तआला का कलाम है। वो कहता है फसअलु अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, अगर तुम्हारे पास इल्म नहीं तो अहले ज़िक्र से सवाल करो। ज़िक्र किस चीज़ का नाम है? ज़िक्र क़ुरान मजीद का नाम है। खुद क़ुरान में नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व नहनु लहू लहाफ़िज़ून, हमने ये क़ुरान नाजिल किया है, हमने ये जिक्र नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले। फसअलु अहले जिक्र इन कुंतुम ला तअलमून, तुम्हारे पास इल्म नहीं है तो जिन पर हमने कुरान उतारा है उनसे सवाल। पहले मर्तबे में मुनहसर है ज़ात गिरामी मुहम्मद मुस्तफा।
حاصل ہے، اسی لیے آپ نے خود بھی حاصل کھینچا ہے. حاصل جو کچھ ذات مصطفیٰ میں ہے بس اس کو کہہ سکتے ہیں علم، جو ذات مصطفیٰ کے باہر ہے وہ علم نہیں ہے. حاصل کہاں ہے؟ انا مدینۃ العلم، میں شہر علم ہوں. شہر کا حصار کہیں، میں شہر علم. قرآن مجید کی دوسری متعدد آیات ہیں جہاں العلم کا کلمہ آیا. کس چیز پہ اطلاق ہوا ہے العلم؟ کس چیز پہ اطلاق ہوا ہے العلم؟ مثلا فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. ہمیں اس آیت کے پورے مضمون سے اس وقت سروکار نہیں. العلم اطلاق کس حقیقت پر ہوا؟ کس شے کو اس آیت میں کہا گیا العلم؟ وحی منزل من اللہ، وہ آیتیں جو باب توحید میں اللہ سبحانہ وتعالی نے نازل فرمائی تھی، جو نصارہ نجران کے مقابلے میں حضور تلاوت فرماتے رہے، اس کو کہا جا رہا ہے فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم. تمہارے پاس جو علم آ چکا ہے اس کے بعد بھی اگر تم سے کوئی کٹ حجتی کرے تو پھر اس کو مباہلے کی دعوت دے دو. علم کا اطلاق کس پر ہوا؟ قال اللہ پر. اس لیے اصل میں علم وہی ہے جو قال اللہ اور قال رسول اللہ میں منحصر. تو پہلے رتبے میں اہل ذکر کون ہیں؟ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دوسرے رتبے میں کون ہیں؟ جو براہ راست لعاب دہن پیغمبر سے پرورش پا کر. فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. اگر تم علم نہیں رکھتے ہو تو ان سے پوچھو جو قال اللہ کا علم رکھتے ہیں، قال رسول اللہ کا علم رکھتے ہیں، قال امام علی کا علم رکھتے ہیں، قال الصادق، قال الباقر، قال الكاظم، اس کا علم جو رکھتے ہیں وہ اہل ذکر ہیں. وہ اہل علم وہ ہیں جو اہل ذکر ہیں جن سے ہمیں اقتباس علم کرنے کا حکم دیا گیا ہے. تو ہمارے نصابوں میں یہ بھی، چاہے ہم سائنس پڑھ رہے ہیں، کیمسٹری پڑھ رہے ہیں، فزکس پڑھ رہے ہیں، میڈیکل سائنس پڑھ رہے ہیں، میڈیکل ایتھکس میں، ہمیں اس قال اللہ اور قال رسول اللہ کا عنصر بھی رکھنا چاہیے. بغیر اس کے ہمارا نظام و نصاب علم اور زندگی کا مکمل نہیں ہو سکتا. اور اگر ہم یہ کام کرنے میں کامیاب ہو گئے تو ہم دنیا کی تاریکیوں کو روشنی سے بدلنے میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. پردے میں مسرات موجود ہیں، اگر وہ کوئی سوال کرنا چاہیں، خاصی بڑی تعداد خواتین موجود، اگر کوئی سوال کرنا چاہیں تو لکھ کے ہمیں سوال ہے، کا جواب لوک آواز سے لے لیا جائے گا. اور جو لوگ سوال کرنا چاہیں مگر مشکل یہ ہے کہ اعلان ہوا ہے خواتین سوال میں ابتدا کر رہے ہیں. یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ دو پیرلل سسٹمز آف ایجوکیشن ہیں جو چل رہے ہیں. آن کر کے گئے ہیں جیسے کہیں کچھ اس میں خرابی ہے. آپ تو جیسے اگر ہم ایران کو بھی دیکھیں تو وہاں بھی غالباً ایک وہ حوزیہ کا علم ہے اور ایک دوسرا نارمل ایجوکیشن سسٹم بھی وہاں پہ چل رہا ہے. تو اور اس میں فرق پڑا ہے، انسٹیٹیوشن میں پروفائل میں بھی فرق ہے، جو لوگ اس میں سے نکل کے آ رہے ہیں اس میں بھی فرق ہے، اس میں فرق ہے. تو کیا اسلام میں اوریجنل سکیم آف تھنگس میں ایسا ہی سسٹم آف ایجوکیشن ہے کہ دو الگ الگ سسٹمس چلیں گے؟ اور اگر نہیں ہے تو پھر اس کا مرجر کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ بہت اچھا سوال ہے اور اس سوال پہ ہم پچھلے 20-22 سال سے لگاتار کام کر رہے ہیں، بہت سے سیمینار کیے، ہمارے پیپرز پبلشڈ ہیں، کتاب چھپ چکی ہے جو نیا تعلیمی تجربہ کے نام سے چلی تھی، نیو ایجوکیشنل ایکسپیریمنٹ، اور جس میں ہم نے مدرسے اور یونیورسٹی کے لوگوں کو اکٹھا کر کے
ये 1985 में किताब छपी थी, नया तालीमी तजर्बा। एक बड़ा सेमिनार किया था हमने हिंदुस्तान में, और उस सेमिनार का उन्वान था असरी उलूम और दीनी उलूम के इम्तिजाज पर मबनी निसाब तालीम की तश्कील। और इस पर ईरान में भी ख़ासा काम हो रहा है। अब हौजे के निज़ाम व निसाब को जदीद तालीम के अंदाज पर ढाला जा रहा है, और कुछ ना कुछ उधर भी हो रहा होगा, उसका मुझे पूरा इल्म नहीं है कि यूनिवर्सिटी के निसाब में इस्लामी अखलाकियात वगैरह को हिस्सा बनाया गया होगा, लेकिन अभी ये काम बाकी है, करने का है, बाकी है। सोच बेदार हो चुकी है लेकिन अभी पूरे तौर पर काम हुआ नहीं है। ये यूनिफिकेशन का अमल या सिंथेसिस का अमल, जो भी आप कहें, एप्रोप्रिएट टर्म क्या होगा, मैं अभी भी बहुत रिजिड नहीं हूँ किसी एक टर्म पर। हम यूनिफिकेशन भी कह सकते हैं और सिंथेसिस भी कह सकते हैं, या और इससे बेहतर भी कोई लफ्ज़ शायद हमारे पास लफ्ज़ आ जाए, कि ये जो निज़ाम बिखर गया है इसे फिर तौहीदी निज़ाम बनाने के लिए काम करने की ज़रूरत है। लेकिन असली इस्लामी नज़रिया इल्म और तालीम वही है कि जिसमें तफरीक ना हो। आवाज कल आपने एक मजलिस से खिताब किया था, आले बाबा, उसमें एक वजाहत चाहिए। उसमें आपने आज के लेक्चर के बारे में कोई आप वजाहत नहीं चाह रहे हैं, कल की मजलिस, कल की मजलिस, क्योंकि आपसे ऑन करने प्लीज सर, सब लोगों तक आवाज पहुंच जाए। थैंक यू। वजाहत ये फरमाइएगा कि ये माहे अय्याम अज़ा हैं, सफर का महीना भी, लेकिन दरमियान में सात सफर को विलादत इमाम साहब कादिम अलैहि सलाम की विलादत है, अच्छा आपने ये फरमाया था कि इमाम की खुशी में हम खुशी मनाना चाहिए, गम में गम मनाना चाहिए, तो क्योंकि आज के दिन ये हैं कि अहले बैत अतहार कैद खाने में हैं, जाहिर है हमारे लिए बहुत बड़ी मुसीबत के दिन है, इसमें हम कैसे खुशी मना सकते हैं? वाकई करबला पहले हुआ था या इमाम मूसा कादिम इस्लाम की विलादत? मैं आज की बात करूँ, आपने कहा था कि हमें खुशी मुझे जवाब दीजिए। खुशी का मतलब ये है कि खुशी का मतलब ये थोड़ी कि हमें नऊज़ु बिल्लाह रक्स करना चाहिए और सुरूर। मासूम की विलादत का दिन है, इमाम मूसा कादिम अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन है, तो हमें इमाम की विलादत का जिक्र करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। इमाम का तस्करा वैसे भी कम ही होता है, तो क्या ही अच्छा हो कि सफर की मजालिस जो हो रही हैं तो शायद उसमें भी, और अगर एक दिन सात सफर को अगर आप फजाइल पढ़ें और मसाइल ना पढ़ें तो कोई बिदत नहीं हो जाएगी। मौलाई का तस्करा तो है, आप फजाइल में वाह वाह करते नहीं करते? हर मजलिस में घंटा सवा घंटा तो फजाइल होते हैं, पाँच मिनट के मसाइल होते हैं। आप सात सफर को बखातिर विलादत इमाम मूसा कादिम अलैहि सलाम मसाहिब ना पढ़ें, बस हुक्म के बंदे हैं ना, या रस्म परस्त हैं, हुक्म के बंदे। कुछ हजरात ने पर्चे लिखकर भेजते हैं, गालिबन उसको सवाल नहीं करना चाह रहे, तो अब ये सवाल है मेरे पास, लिखे हुए बहुत से सवाल आ गए, आप जो सवाल आए मुझे देते जाइए। इश्क़ हुसैन कैसे हासिल किया जाए? तहारत कल्ब के साथ। पाक दिल में हुसैन आते हैं, आलूदा दिल में हुसैन नहीं आ सकते। ये मुकम्मल हो जाए फिर आप। सवाल ये है कि हमारी अव्वलीन जिम्मेदारी क्या होनी चाहिए, हमें बच्चों के लिए क्या स्टेप उठाने चाहिए, अगर बच्चे काफ़ी बड़े हो चुके हैं। भाई इसका जवाब तो तफसीली है, लेकिन कम से कम इतना करें कि बच्चे को कुरान ज़रूर पढ़ाएं, पूरा कुरान पढ़ाएं, सिर्फ एक दो सूरे पर इक्तफा ना करें। जो हदीसें हुकूक़ औलाद के ज़िम्न में हैं उनमें एक अहम हदीस ये है कि मासूम ने फरमाया पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बच्चों का अच्छा नाम रखो
कुरान की तालीम दो, अच्छा रिश्ता दो। अब ये सवाल इस वक्त आया कि ये वजाहत कर दें कि वाकई करबला के वक्त सियासी हालात क्या थे, तो पूरे एक सेमिनार का सवाल है और फिर तमाम मजलिसों में जिक्र होता रहता है, क्या ये ढके छुपे हालात हैं? किसी साहब जिसका भी सवाल है, मैं बहुत अदब के साथ, बहुत माजरत के साथ इस सवाल पे एहतजाज करूँगा कि हमारी सोच किस पैटर्न पे, मौजू क्या है, लेक्चर क्या है, सवाल क्या है, यानी क्या हम जोड़ भी नहीं सकते अपने जहन को मौजूदा मजमून से? इतने रिजिड हो गए हैं, 90-100 बरस की उम्र में जाके बुढ़ापे में वो आ जाता है कि किसी एक पॉइंट पे वो जहन जो है अटक जाता है, उसे खास बीमारी कहते हैं, जी हाँ, सेनालिटी जो है कि वो एक अटक जाता है जहन, कुछ और याद ही नहीं आता। इस वक्त गुफ्तगू हो रही है एजुकेशन पे, इल्म पे, ज़राए इल्म पर। आप फरमा रहे हैं कि वाकई करबला के वक्त सियासी हालात क्या थे, उस पर मैं रोशनी डालूं, क्या ये एप्रोप्रिएट क्वेश्चन? अच्छा सवाल है ये, बड़ी ज़हानत का सवाल है जिसने भी किया है कि रात रात नफ्स इंसानी में क्या क़ुव्वत मुहैया करती है, और क़ुरान में लैल का ज़िक्र हमेशा नहार से पहले आया, ऐसा क्यों हमेशा या अक्सर मकाम? सवाल बड़ा दिलचस्प है और इसका जवाब बड़ा तफसीली है, और एक कैफियत सिर्फ जिक्र कर दूँ, हदीस में है और नहजुल बलागा में भी एक मकाम पर इस तरफ इशारा है कि अहलुल्लाह अल्लाह वाले दिन बड़े कर्ब के साथ गुजारते हैं और चाहते हैं कि जल्द ख़त्म हो, रात आ जाए, ताकि माशूक के साथ खलवत के लम्हे में असर आ जाए, जिक्र खुदा की फुर्सत मिल जाए, रात के पर्दे में और तन्हाई में जिक्र खुदा के लिए रूहें तड़पती हैं। रात बहुत कुव्वत बख्श है वजूद इंसानी के लिए, फिजिकल एतबार से भी, रूहानी एतबार से भी, जिस्मानी एतबार से भी, रूहानी एतबार से भी, रात बहुत कुव्वत बख्श है। जो सवालात मरबूत नहीं हैं मैं उनका जवाब नहीं दे रहा हूँ। म्यूज़िक के बारे में सवाल होता है और एजुकेशन के रिलेटेड भी है कि आजकल म्यूज़िकल इंस्टीट्यूट खुल रहे हैं और कहा जाता है कि म्यूज़िक रूह की ग़िज़ा है। देखिए मौसीकी इस पूरी कायनात में बिखरी हुई, हर चीज़ की एक मौसीकी है, हवाओं में मौसीकी है, फ़ज़ाओं में मौसीकी है, जब हवा चलती है और दरख्त के पत्ते खड़कते हैं तो उसमें भी एक मौसीकी है, हमारे रगों में जो खून गर्दिश करता है उसकी एक पर्टिकुलर म्यूज़िक है, मौसीकी है, हमारा दिल जो धड़कता है उसकी एक रिदम है, एक मौसीकी है। हर वो मौसीकी हलाल और जायज़ है जो हयात आफरी हो, और हर वो मौसीकी हराम है जो निज़ाम हयात में खलल डालती है, वो मौसीकी हराम है जो हमें बेहुदा बातों की तरफ ले जाए, वो मौसीकी हराम है जो हमें बुराई की तरफ उकसाए, फुहश नागर्दनी और नागुफ्तनी बातों की तरफ ले जाए, वो मौसीकी हराम है,
ورنہ موسیقی تو کائنات میں فیضان الہی سے جاری ہو ساری. مرثیہ نوحہ پڑھنے میں غنا شامل جو لوگ کرتے ہیں, اگر جان بوجھ کر نوحے فلمی گانوں کے طرز پر پڑھے جائیں تو یہ زیب نہیں دیتا, مناسب نہیں ہے, بے ادبی ہے. مرثیے اور نوحے اور سوز و سلام کی دھنیں الگ ہیں کہ جو لوگ کلام نہیں بھی سمجھتے انہیں بھی گریہ تاری ہو جاتا ہے, رقت ان میں بھی پیدا ہو جاتی ہے. اس لیے اس دبستان کو اس کے تقدس کے ساتھ محفوظ رکھنا چاہیے. حصول علم کے لیے مغربی دنیا میں جانا کیا مذہبی حساب سے درست ہے؟ قطعاً درست ہے. حصول علم کے لیے جا رہے ہیں, کسی اور کام کے لیے تو نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اگر تمہیں چین بھی جانا پڑے تو علم حاصل کرنے کے لیے چین بھی جاؤ. اور میرا خیال ہے کہ اب جو تحصیل علم والے ہیں وہ چین جائیں اور مجھے میری منزل کی طرف جائیں. وقت بہت ہو گیا, وہ بزرگ دیر سے فرما رہے ہیں. آپ نے جیسے فرمایا کہ ذکر قرآن شریف ہے, ہمارے سے